स्टूडेंट, टुडे वी सी द टॉपिक दैट इज ऑटोमेटिक गेन कंट्रोल एंड दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज कैपिटल ए जी सी. एंड इन दैट इन टुडेज लेक्चर वी सी द टाइप ऑफ ए जी सी दैट इज द सिंपल ए जी सी. सो सी द फर्स्ट वन दैट इज द नीड ऑफ ए जी सी. सो सी the signals from various radio stations reaching the receiver's input are not of same strength. okay, जो भी radio stations है उस पर जो various signals receive होता है input में वो सभी जो है same strength के नहीं होते. okay, so then see the next, the signals from a strong station are strong and those from a weak station are weak. okay, जो भी strong station के जो signals होते हैं वो strong रहेंगे और जो भी weak station के signal है वो weak रहेंगे. then see the third point, automatic gain control is used to adjust the receiver gain automatically. okay, ये जो हम लोग देखने वाले हैं AGC वो क्या करता है, जो भी गेन है रिसीवर का वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट करता है. ओके, सो एज टू कीप द रिसीवर आउटपुट कॉन्स्टेंट रिस्पेक्टिव ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ द इनपुट सिग्नल, दोज द रिसीवर आउटपुट विल रिमेन कॉन्स्टेंट फॉर ऑल द स्टेशन. ओके, सो इसमें क्या होता है, जो भी आउटपुट है रिसीवर का वो कांस्टेंट होता है बिकॉज ऑफ जो गेन है वो ऑटोमेटिकली क्या होता है, रिसीवर का गेन जो है ऑटोमेटिकली हम लोग एडजस्ट करते हैं, उसके वजह से जो इसका आउटपुट है वो कांस्टेंट रहेगा फॉर ऑल द स्टेशन. ओके, देन सी द टाइप्स ऑफ AGC. फर्स्ट इट इज़ सिंपल AGC and second it is delayed AGC. okay, then see the next one, that is the simple AGC. this is the characteristics of AGC. in this characteristics you see that there is a, on x axis there is strength of incoming signal and on y axis there is a receiver output voltage. okay, then this straight line is indicate the simple AGC and this dotted line, this one will indicate delay AGC and this will indicate ideal AGC and this straight line it will indicate no AGC. okay, so see the explanation about the simple AGC. so see, first point is simple AGC is a system which will change over all gain of receiver automatically. okay, ये जो simple AGC system है उसमें क्या होता है, जो भी gain है हम लोग receiver का वो automatically क्या करते हैं, ऑटोमेटिकली एडजस्ट करते हैं और विच विल चेंज ओवर ऑल गेन ऑफ द रिसीवर ऑटोमेटिकली. देन दिस इज डन इन ऑर्डर टू कीप द रिसीवर आउटपुट कॉन्स्टेंट इवन व्हेन इनपुट ऑफ द रिसीवर इज चेंजिंग. ओके, अभी इससे क्या होता है, जो भी हम लोग गेन क्या करेंगे ऑटोमेटिकली एडजस्ट करने वाले, उसके वजह से क्या होता है, रिसीवर का आउटपुट कांस्टेंट होता है और रिसीवर का आउटपुट कांस्टेंट होने के वजह से जो भी रिसीवर का इनपुट है वो चेंज होते रहता है. ओके, व्हेन इनपुट ऑफ द रिसीवर विल चेंज देन द रिसीवर आउटपुट विल बी कीप कांस्टेंट. ओके, देन नेक्स्ट द AGC
bias is applied to selected number of RF and IF amplifier and mixer stations. ये जो AGC bias है हम लोग कहाँ पे apply करते हैं, जो भी number of selected RF और IF amplifiers है या फिर mixer stages है वहाँ पे हम लोग ये apply करते हैं AGC bias. Then see the next point. The gain of the device connected in the stage is depend on applied AGC bias. Okay, जो भी gain है device का connected किया हुआ वो क्या होता है, किस पे depend रहता है, जो भी हम लोग AGC bias apply करते हैं उस पर वो depend रहेगा. Then this receiver gain is automatically reduced as the input signal becomes more and more strong. अभी जो receiver का gain है ये automatically reduce होता है किसके वजह से, as the input signal becomes more and more strong. जैसे भी input signal ज़्यादा से ज़्यादा strong होगा उसके वजह से क्या होगा, जो भी receiver का gain है वो automatically reduced होगा. Okay. Then see from AGC characteristics, where no AGC is applied up to certain strength of the input signal and after that the AGC applied to keep the output of the receiver is constant. Okay, अभी ये जो हम लोगों ने characteristics देखा था उसके ऊपर से बताया उन्होंने कि जो no AGC हम लोग apply करते हैं up to certain signal strength को, जो भी इनपुट सिग्नल है, ओके, उसके वजह से क्या होता है, जो भी हम लोग एजीसी अप्लाइड करेंगे उसके वजह से क्या होगा, जो भी रिसीवर का आउटपुट है वो क्या होगा, कांस्टेंट हो जाएगा. किसके बाद, नो एजीसी जो भी पोर्शन है उसके बाद में जो हम लोग क्या करेंगे, आफ्टर क्या बोल रहा है, आफ्टर दैट द एजीसी इज अप्लाइड to keep the output of the receiver is constant. Okay, जो भी AGC applied हम लोगों ने किया है उसके बाद में जो portion आएगा उसके इसमें क्या होगा, receiver of the output क्या होगा, constant होगा. Then it is used in all low cost domestic radio receivers. Okay, ये जो है हम लोग कहाँ पे use कर सकते हैं, जो भी low cost domestic radio receivers हैं वहाँ पे हम लोग ये यूज़ कर सकते हैं. एडवांटेज देखिए, सिंपल है, लो कॉस्ट है. डिसएडवांटेज है, रिडक्शन इन द गेन ऑफ रिसीवर विल टेक्स प्लेस इवन फॉर द वीक सिग्नल. ओके, यहाँ पे वीक भी सिग्नल रहा तो भी यहाँ पे क्या होगा, गेन, रिसीवर के गेन में रिडक्शन पॉसिबल होगा. ओके, सो ये हो गया डिसएडवांटेज और डिटेल डिस्क्रिप्शन हो गया है ये एजीसी और सिंपल AGC केस पे. ओके, सो थैंक यू.